कॉलोनी में पधारने की कृपा करें। और आज के संकीर्तन में हमारे साथ अमन म्यूजिकल ग्रुप और हमारे चेतन साउंड और मेरे साथ कैलाश जी नायल साहब मिलकर के सब आज के संकीर्तन में रंग जमाएंगे। सभी भक्तों से निवेदन, बालाजी महाराज का दरबार भादु परिवार में सजा रखा है, कृपया पधारने की चेष्टा करें। धन्यवाद।